हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं डॉक्टर कुलदीप और आज हम बात करेंगे सर्दी जुकाम खांसी की। सर्दी का मौसम आ गया है तो बच्चों को सर्दी ना लगे तो ऐसा क्या करें। लंबे समय से किसी को खांसी है, फेफड़ों में कफ जमा रहता है, सांस लेने में दिक्कत महसूस होती है, जब भी सांस लेते हो तो सीटी जैसी आवाज़ें आती हैं, गला खराब है, दमा है, इन सब प्रॉब्लम्स का आज मैं आपको एक आयुर्वेदिक उपचार बताने वाला हूँ। मैं आपको दो उपचार बताऊंगा, इनमें आपको जो भी अच्छा लगे वो कीजिएगा और लाभ उठाइएगा। अभी तक जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया सब्सक्राइब कर लें। आगे चलकर मैं जो भी वीडियो डालूंगा तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा। तो अगर बच्चों की बात की जाए तो बच्चों पर ध्यान रखना मुश्किल होता है, क्योंकि मना करने के बावजूद भी फिर भी वे ऐसा वैसा कुछ न कुछ खा ही लेते हैं और बीमार पड़ते हैं। अगर हम इस उपाय की बात करें तो ये तो बिल्कुल साधारण सा उपाय है, साधारण है लेकिन कारगर है। ये सभी चीज़ें हमारे रसोई घर में होती ही होती हैं, बस इसको लेने का तरीका है। सौंठ, काली मिर्च, पीपल और मिश्री। अब पिपली की बात की, पीपल की, तो इसको मग भी बोलते हैं, मगा पंजाबी में। दोनों चीज़ें एक ही हैं। तो इन सब चीज़ों को आपने बारीक पीसकर आपने इसका इस्तेमाल करना है। लेना कितना है? बच्चों को देना है जिनको खांसी जुकाम है तो आप इसे एक चम्मच के चौथाई भाग से भी आधा देना है इसका। एक चम्मच के चौथाई भाग से भी आधा। और 3 से 10 साल तक के बच्चे को एक चम्मच का चौथाई भाग भी दे सकते हो। और इससे ऊपर सभी को आधा चम्मच आप इसको ले सकते हो। बराबर शहद मिलाकर लेंगे तो और भी अच्छा। जैसे कि इन सभी जो मैंने पाउडर बताया इनका, तो हथेली के ऊपर जितने मैंने मात्रा बताई, मात्रा को ऐसे रख कर उतना ही बराबर आपने शहद डालना है। इनको अच्छे से मिला करके आप इसको चाट चाट कर लें, पीछे से गर्म पानी पिएं। ऐसा करने से वो जो दवा है, जो दवा बन जाएगी तो ये गले के साथ लगती हुई जाएगी अंदर। तो गले के आसपास जो भी रेशा लगा हुआ होगा तो वो साफ हो जाएगा। छाती इससे साफ हो जाएगी। सांस लेने में थोड़ी जो दिक्कत होती है वो भी ठीक हो जाएगी और खांसी में भी तुरंत आराम मिलता है। ठंडी चीज़ें, मसालेदार चीज़ें, ऑयली चीज़ों का परहेज़ रखें। जिनको रेशा जुकाम नहीं है, सर्दी का मौसम तो आ गया है पर फिर भी हम इन सब चीज़ों का परहेज़ नहीं रख पा रहे हैं, तो ये संभावना तो है कि सर्दी जुकाम या रेशा आपको होगी ही होगी। तो हुई ही ना तो हम ऐसा क्या करें, इन सब चीज़ों का आप इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे कि दिन में आप एक बार ले सकते हो या एक दिन छोड़ करके ले सकते हो। इससे खांसी जुकाम होने की संभावना कम है। अब हम बात करते हैं इसके दूसरे उपाय की। ये तो एक कंप्लीट नुस्खा है, मैंने बहुत से मरीजों पर इसको आजमाया है तो इससे मुझे बहुत बेहतर रिजल्ट मिले हैं। जिनको लंबे समय से खांसी है उनको भी आराम मिल गया। जिनको दमे की प्रॉब्लम्स है तो वो भी धीरे धीरे करके उनको इस प्रॉब्लम से भी छुटकारा मिला है। ऊपर जो मैंने पहले चीज़ें बताई उन सबको भी लेना है, जैसे सौंठ, मग, पीपल, और इसमें और चीज़ें आप जड़ी बूटियों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे ये जो नुस्खा है और उत्तम हो जाएगा। आप काकड़ा सिंगी इस्तेमाल कर सकते हो, छोटी इलायची, मीठी सौंफ, काला नमक, गेरू, लाल गेरू लेना है, और ठीकरी नौशादर, और पान की जड़, और आक के पत्ते। हाँ, आक के पत्तों के अलावा ऊपर जो मैंने सभी चीज़ें बताई वो आपको पंसारी की दुकान पे जा करके आप उन सब चीज़ों को
प्राप्त कर सकते हो, वहाँ पर ये सभी चीज़ें आपको मिल जाएगी। और आक के पत्तों की बात करूँ, आक के पत्ते आपने ताज़ा लेने हैं। आक का एक पौधा होता है, तो उसके हरे पत्ते भी, ताज़ा पत्ते ही उतार करके लेकर के आने हैं आपने, और उसको तवे के ऊपर आपने हल्का सा भूनना है। जब उनका रंग बदल जाए, क्योंकि हल्का सा भून करके उनका रंग बदलेगा, तो जब उसका रंग थोड़ा सा बदल जाए पत्तों का, तो आप उसको उतार करके उसको पीसना है। इन सब को अच्छे से कूट पीस कर बारीक छान लें। तो आप, जैसे मैंने पहले इन सब का प्रयोग बताया कि इसकी मात्रा कितनी लेनी है, मात्रा आपने उतनी ही लेनी है। तो शहद के साथ मिला करके ले सकते हो। शहद नहीं भी लेना चाहते तो इसको डायरेक्ट गर्म पानी के साथ आप इसको ले सकते हो, तो इससे बहुत आराम मिलते हैं। हाँ, अगर आपको गर्म चीज़ें पचती नहीं है, क्योंकि मैंने देखा है किसी किसी को जैसे गर्म चीज़ें हम देते हैं, तो क्यों खांसी जुकाम के लिए, सर्दी लगी हुई तो गर्म चीज़ें ही देनी पड़ेगी, तो उनकी धड़कन बढ़ जाती है, उनको गर्म चीज़ें इतनी पचती नहीं है। फिर भी रेशा जुकाम है तो है। पर मैंने कोशिश की है, जो मैंने आपको जो सभी चीज़ें बताई, इसमें ठंडी चीज़ों का भी इस्तेमाल किया है। और आप इसको और मिश्री मिला करके आप इसको ले सकते हो। जिनकी गर्म चीज़ों से धड़कन बढ़ जाती है, तो जब मिश्री का भी आप प्रयोग साथ में करोगे तो धड़कन नहीं बढ़ेगी, आपको इतनी दिक्कत महसूस नहीं होगी, तो आराम तो मिलेगा ही मिलेगा। वीडियो अच्छी लगी हुई हो तो लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। अब हम मिलते हैं अगली वीडियो में। आप सभी का धन्यवाद।